दोस्तों, कैसे हो? आशा करता हूँ कि बहुत अच्छे होंगे और अच्छे ही रहोगे। आज की वीडियो में मेरे पास FND का एक होम थिएटर रिपेयर होने आया है। ये ऑक्स पे चलता है, मोबाइल पे लीड लग के। तो इसका मॉडल नंबर है F23G करके लिखा हुआ है। और ये FND ओरिजिनल है, ये डुप्लीकेट नहीं है। FND का ओरिजिनल आप देख सकते हो, यहाँ FND लिखा भी हुआ है। ये इसको प्रॉब्लम ये साइड वाले जो इसके स्पीकर होते हैं वो नहीं चल रहा है, बूफर चल रहा है। देखते हैं इसमें ऐसी क्या समस्या बनी जिस स्पीकर नहीं चल रहे हैं। इसको फुल रिपेयर करेंगे, स्टेप बाय स्टेप आपको बताने की कोशिश करूंगा मैं। आइए इसको देख लेते हैं। ये इसका पीछे से फ्रंट पैनल कुछ इस तरह से दिखता है, आप देख सकते हो। यहाँ पर ऑडियो इनपुट लगते हैं और यहाँ पर स्पीकर के वायर लगते हैं और यहाँ पर ऑन ऑफ स्विच है और ये बेस का वॉल्यूम है। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती हो तो यार प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। मैं इसे आपको चेक करा देता हूँ इस होम थिएटर को। कई लोगों का कहना होता है कि चेक नहीं कराया। ये देखिए मैंने बिजली में लगा दिया इसे, लाइट ऑन करके आपको दिखाता हूँ। इसमें लाइट भी आ रही है, बस इसमें बगल वाले जो लेफ्ट राइट स्पीकर होता है वो नहीं चल रहा है। आप देख सकते हो कि लाइट भी आ रही है। इसमें स्पीकर है वो भी सही है। मीटर में आपको दिखा देता हूँ कंटिन्यूटी मोड पे रख के। ये देखिए मीटर भी बिल्कुल ठीक है। ये देखो ये बिल्कुल हमारा स्पीकर जो है छोटे वाला ठीक है। तो इसको ये देखिए इस स्पीकर की तार जो है मैं आपको लगा के दिखाता हूँ। एक स्पीकर आपको चला के दिखाता हूँ पहले। आपको पता होना चाहिए कि इसमें फॉल्ट एग्जैक्टली है क्या। मैं 2 RC वाली में लीड लेके आया हूँ। इसको लगाता हूँ, वाइट पे वाइट और रेड पे रेड, और इसको हम मोबाइल में लगाएंगे। चेक करा देता हूँ आपको। मैंने लगाया और मैं गाना प्ले करके दिखाता हूँ। ये वूफर चल रहा है, ये साइड वाला स्पीकर नहीं चल रहा, तो इसी को हम ठीक करेंगे। और मैं आपको वॉल्यूम भी तेज करके दिखा देता हूँ। ये देखिए गाना चल रहा है, ये नहीं चल रहा है। तो आपने देख लिया इसकी समस्या क्या है, इसको हम ठीक करेंगे। मैंने आपको चेक करा दिया है कि ये चल नहीं रहा है, इसकी प्रॉब्लम आपको मैंने दिखा दी है। तो मैं इसको आपको खोल के अब इसको हम खोल लेंगे। ये मैंने खोल लिया है ऐसे। सबसे पहले आपको क्या करना है, जहाँ पर स्पीकर के जो जैक लगे हुए हैं इन दोनों को ट्रैक करना है, कौन सी IC पे जा रहे हैं। स्पीकर की जो वायर है कौन सी IC पे जा रही है। आइए इस तरह से देखिए आप, जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये जा रही है यहाँ और यहाँ से कैपेसिटर से ये नहीं है हमारी। तो देखिए हमें पता चल गया कि कौन सी IC है हमारे इसके अंदर। तो ये वाली IC है जो कि देखिए 16 पिन की जो IC होती है वो लगी हुई है यहाँ पर। आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ मैं, ये दिखा देता हूँ, ये लगी है। तो इसको हम पहले निकाल लेंगे, उसके बाद इसे निकाल के नवी डाल के देखेंगे कि चल रही है कि नहीं चल रही है। इसे मैं फटाफट से डिसोल्डर कर लेता हूँ। तो मैं इसे आपको निकाल के दिखाता हूँ। मैं इसे डिसोल्डर कर लेता हूँ फटाफट। ये मैंने IC को रिमूव कर लिया है, आपको दिखा देता हूँ। डिसोल्डरिंग मैंने कर लिया है, आप ये देख सकते हो। ये है इसकी IC, मैं इसका आपको नंबर बता देता हूँ। ये कुछ इस तरह से लिखा हुआ है, इसका नंबर है 2206। इसकी जगह हम 20-25 को भी लगा सकते हैं, ठीक है।
ये मैं मार्केट से नवी आईसी ले आया हूँ। इसमें हीट कंपाउंड ज़रूर लगाना हीट सिंक के साथ। तो लगा के दिखाता हूँ अभी। ये देखिए मैंने आईसी पे हीट कंपाउंड लगा दिया। अब इसके साथ हम इसे लगा के इसको सोल्डरिंग कर देंगे। इसको बिल्कुल दबा कर आपको लगाना है, जैसे मैं आपको लगा के दिखा देता हूँ। फटाफट आपको लगा के दिखा देता हूँ इसे। ये देखिए मैंने इसके अंदर आईसी डाल दिया है नवा वाला। आप देख सकते हो ये लगा। तो इसको टेस्ट करके देखते हैं हम। ये देखिए दोस्तों, ये बिल्कुल चल रहा है। एफएनडी का मैंने ठीक कर दिया। अब इसको मैं पैक करके दिखाता हूँ आपको। ये देखिए दोस्तों, सिर्फ इसमें एक आईसी का फॉल्ट था। इसका एक आईसी ख़राब था, ये मैंने बिल्कुल ठीक कर दिया है। इसका सिर्फ आईसी का फॉल्ट था। आप देख सकते हो कि ये दोनों स्पीकर चल रहे हैं। एक बार और दिखा देता हूँ मैं आपको, कहीं डाउट ना रहे आपके। बिल्कुल बेहतरीन तरीके से चल रहा है। तो दोस्तों इसका एक आईसी ही ख़राब था। तो मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो यार प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार। वीडियो बनाने में बहुत